لا تنسوا هذا، واعلموا أن حديث غدير خم، حديث غدير خم هذا هو العمد المستقر الذي يعني يمكن أن تكون من المهد إلى اللحد. لم تسمع عنه في مسجد سني، لا تسمع عن الحديث. لا، كلمة غدير خم دي ممكن تعيش وتموت كسني عندك 70-80 سنة عمرك ما سمعت عن غدير خم دي أبدا أبدا، مع أنها في صحيح مسلم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وآله ومن والاه. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. مجھے اچھی طرح سے یاد ہے کہ زمانہ طالب علمی میں ہمیں کتاب پڑھائی گئی جس کا نام تھا نفحۃ العرب. اس کتاب کو مولانا محمد اعزاز علی صاحب نے لکھا ہے جو کہ دارالعلوم دیوبند کے مہتمم تھے، اور یہ کتاب مدارس میں اس لیے پڑھائی جاتی ہے تاکہ طلبہ کو عربی زبان کے ساتھ اور عربی ادب سے واقفیت ہو جائے، وہ جان سکے کہ ادبی لطائف کے ذریعے سے کہ محاورات کیا ہوتے ہیں، بول چال کیا ہوتی ہے، گفتگو عربی زبان کے اندر کس طرح سے کی جاتی ہے. اس کتاب میں ایک لطیفہ ہے، یہ تو بطور لطیفہ کے ذکر کیا گیا، اور جب یہ ہم نے کلاس میں سنا تھا تو ہم اس پہ بہت ہنسے تھے اور شاید آپ کو بھی ہنسی آئے. لیکن آج میں جب دیکھتا ہوں تو مجھے معلوم ہوتا ہے کہ اس طرح کے واقعات اور اس طرح کی پریچنگ وہ طلبہ کے معصوم ذہنوں پر کیا اثر ڈالتی ہے. مثلا واقعہ یہ ہے کہ ایک شخص کہتا ہے کہ میں ایک سفر میں تھا، ایک بزنس مین تھا، وہ کہتا ہے کہ میں سفر میں تھا اور میں نے دیکھا کہ ایک شخص ہمارے ساتھ بہت ہی بد اخلاق آدمی سوار تھا جو بالکل ہمیشہ غصے میں رہتا تھا، اور اس کے سامنے اگر شیعہ کا ذکر ہو جاتا، شیعہ کا نام آ جاتا تو وہ بہت اس کا مزاج بگڑ جاتا تھا. تو وہ کہتا ہے وہ شخص وہ تاجر کہ میں نے اس سے پوچھا کہ ایسی کیا بات ہے کہ تمہیں اس شیعہ لفظ سے چڑ کیوں ہے؟ تو اس بندے نے بتایا، اس بد اخلاق شخص نے بتایا کہ مجھے اس شیعہ کے لفظ سے چڑ اس لیے ہے کہ دنیا میں جتنی بھی بری چیزیں ہیں ان کے آغاز میں آپ دیکھیں، یعنی جو وہ چیزیں جو بری ہیں ان کے ناموں کے شروع میں دیکھیں تو شین سے شروع ہوتے ہیں. جیسے شراب ہے تو یہ شین سے شروع ہو رہا ہے، اسی طرح شر ہے تو شین سے شروع ہو رہا ہے، شیطان ہے تو شین سے شروع ہو رہا ہے. تو اس طرح بہت سارے الفاظ اس نے گنوائے اور کہا کہ دیکھو اس کے شروع میں شین آتا ہے، اور چونکہ شیعہ کے لفظ کے اندر بھی شین آتا ہے تو اس لیے یہ کیا ہے، مجھے ان کے اوپر غصہ آتا ہے اور مجھے یہ برے لگتے ہیں، کیونکہ یہ جو دیگر نام ہے، شیطان ہے، شر ہے اور اسی طرح دیگر الفاظ ہیں، ان سب کے اندر شین آ رہا ہے اور شیعہ کے شروع میں بھی شین. یہ واقعہ جب ہم نے سنا تھا اپنے استاد کی زبانی اور کتاب میں جب پڑھا تھا تو ہم بہت ہنسے تھے. لیکن جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ اس سے ذہن پہ ایک اثر پڑ جاتا ہے طلبہ کے، اور وہ سمجھنے لگتے ہیں کہ اچھا تو پھر واقعی اگر ان بری چیزوں کے ناموں کے شروع میں شین آتا ہے اور وہ چیزیں بری ہیں تو پھر اس کا مطلب یہ کہ شیعہ بھی برے ہی ہوں، حالانکہ ان دونوں باتوں کا آپس میں کوئی تعلق نہیں. اور یہاں پر ہمارے استاد نے کوئی آگے کوئی مزید وضاحت نہیں کی تھی، وہ یہ کہتے کہ نہیں بھائی یہ واقعہ ہے، لطیفہ ہے، لیکن بس اسی طرح سے وہ اس پہ گزر گئے، گویا کہ حقیقت ہی اس طرح. تو آج ہمارے زمانے میں، جس زمانے میں ہم جی رہے ہیں، اگر ہم چیزوں کا جائزہ لیں تو ہمیں یہ بات حقیقت نظر آتی ہے کہ ہم دوسروں کی مخالفت کے اندر اس طرح کے لطیفے بناتے ہیں اور عقل اور لاجک کا استعمال نہیں کرتے. اور اس وقت جب ہم نے یہ لطیفہ سنا تھا تو ہمارے ذہن میں ایسا سوال نہیں آیا کہ اچھا اگر شین کی وجہ سے یہ شیعہ برے ہو گئے، پھر تو ایسی بہت ساری چیزیں ہیں جن کے شروع میں سین آتا ہے وہ بری ہیں، اور سنیت میں سین سے آغاز ہوتا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے سنی بھی برے ہو جانے چاہیے. مثلا سور ہے، اس کے شروع میں سین آتا ہے تو، اور میں کہوں کہ جناب ادھر سور کے شروع میں سین ہے، سم ہے، زہر، اور اسی طرح سعیر ہے، سقر ہے، قرآن میں استعمال ہے جہنم کے لیے سعیر اور سقر، تو پھر یعنی یہ بری چیزوں کے ناموں کے شروع میں سین آتا ہے، اس لیے اب سنی بھی برے ہو جائے گی کیونکہ سنیت کے اندر بھی سین ہے. لیکن یہ لاجک اور عقل اس وقت استعمال آپ کو پتا ہے طالب علمی کے زمانے میں نہیں ہوتی. تو یہ واقعہ سنانے کا مقصد آپ کے سامنے کیا ہے، کیوں میں نے آپ کو یہ لطیفہ سنا، یہ واقعہ جو کہ سچا ہے میں نے آپ کو بتایا، اس لیے کہ آج بھی بہت سارے ایسے لوگ جو شیعہ نفرت کا شکار ہے یا کسی فرقے کی نفرت کا شکار ہوتے ہیں وہ اس طرح کے واقعات بناتے ہیں اور اس کو پیش کرتے ہیں. بہت سارے جو وائزین ہیں، خطبہ ہیں، ان کی مثالیں آپ کے سامنے ہیں، اور میں کسی کا نام لینا یہاں پر پسند نہیں کروں. یہ کیوں کرتے ہیں اس طرح سے؟ اس لیے کہ جناب شیعوں کے بہت سارا قصور ہو سکتا ہے، آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کا یہ قصور ہے، یہ قصور ہے، لیکن ایک بات جو مجھے سمجھ میں آئی ہے ابھی وہ یہ ہے کہ ہم مثلا شیعہ سے اتنی نفرت پھیلاتے ہیں ہمارے اہل سنت کے اندر، اور بنیادی وجہ اس کی کچھ اور ہوتی ہے. بنیادی وجہ یہ ہے کہ ایک زمانے کے اندر اہل بیت علیہ السلام کی تعلیمات سے لوگوں کو دور رکھا گیا، اور چونکہ ان کے ماننے والے اس زمانے میں شیعان علی کہلاتے تھے، تو پھر اتنا فاصلہ پیدا کیا گیا اور یہ لفظ شیعہ کا اتنا برا بنا دیا گیا تاکہ لوگ وہ اصل تعلیمات تک نہ جا سکے. آج ہم جس شخصیت کے بارے میں گفتگو کرنا چاہیں گے وہ ہے مصر کے ایک عالم، سنی عالم، سلفی،
अख्वानी जनाब शेख तारिक यूसुफ अल मसरी साहब, इनकी वीडियोस सोशल मीडिया के ऊपर बहुत वायरल है और मेरे पास ही बहुत सारे दोस्त अहबाब ने भेजी, अरबी जबान में गुफ्तगू करते हैं। मुझसे ये पूछा गया कि इनके बारे में, इनके अकायद के बारे में आपका क्या ख्याल है। तो आज मैं इस शख्सियत के बारे में गुफ्तगू करना चाहता हूँ कि ये एक सुन्नी आलिम दीन थे, ये शिया क्यों हुए। देखिए, आम बंदा अगर सुन्नी से शिया हो जाता है तो आप कह सकते हैं कि उसके पास दलाइल नहीं होंगे या वो किसी को मुतमईन नहीं कर सकता होगा, तो वो सादा आदमी होगा इसलिए वो शिया। लेकिन एक आलिम दीन जो किसी फिरके का हो, मोतबर शख्स जिसने अपनी जिंदगी के 20-30 साल वो तहकीक के अंदर गुजारे हो, तालुम के अंदर, तालीम के अंदर, कुरान और सुन्नत से वाकिफ, वो शख्स जब शिया हो जाता है तो फिर इसकी वजह क्या हो सकती है, इसका सबब क्या होगा कि शेख तारिक यूसुफ साहिब, शेख तारिक यूसुफ अल मसरी ये शिया हो गए। तो इसकी वजह उन्होंने खुद अपनी एक वीडियो के अंदर बयान की है, सबब तशय्युए तारिक अल यूसुफ अल मसरी। ये यूट्यूब के ऊपर आप देख सकते हैं, ये वीडियो मौजूद है, अरबी में आप टाइप करेंगे तो ये वीडियो आपके सामने आ जाएगी। शेख तारिक यूसुफ ने जो वजह बयान की है वो वही वजह है जिसका मैं एक अरसे से आपके सामने बयान करता रहता हूँ कि हमारे नौजवान क्यों शिया हो रहे हैं, अरब के अंदर लोग क्यों शियत की तरफ जा रहे हैं। और मैंने अपने दर्द दिल का बहुत मरतबा अपने अहले सुन्नत अकाबिरीन की खिदमत में गुजारिश भी की थी कि अगर हम ये चाहते हैं कि हमारा नौजवान और हमारे लोग वो शियत की तरफ माहिल ना हो तो यकीन जानिए हमें खुलूस के साथ हकायक को बयान करना चाहिए। और अगर कोई हमारे सामने वो सवाल करता है तो हमें उस पर गुस्सा नहीं होना चाहिए कि तुम मुझसे इन हकायक का क्यों पूछ रहे हो, शिया सुन्नी मसाइल का क्यों पूछ रहे हो। यानी फॉर एग्जाम्पल, अला सबील मिसाल, मुझसे अगर एक शख्स आकर सकीफा के बारे में पूछे तो और मैं से कहूं कि तू गुस्ताखे सहाबा है, ये रवैया दुरुस्त नहीं हो। कोई शख्स अगर मुझसे जैश उसामा के बारे में पूछे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने विसाल के आखिरी अय्याम के अंदर एक लश्कर तैयार किया और उसके अंदर हजरत अबू बकर उमर रजी अल्लाह अन्हुमा भी थे, लेकिन फिर क्या वजह हुई कि सहाबा उसमें देर कर रहे थे और उसमें देरी हुई, मुझे इस पर गुस्सा नहीं होना चाहिए। इसी तरह और भी बहुत सारी मिसालें हैं, हमें उन सवालों का जवाब अपने नौजवानों के सामने पेश करना चाहिए। तो शेख तारिक यूसुफ अल मिस्री साहब, इन्होंने जो अपनी शिया होने की वजह बयान की बड़ी दिलचस्प, और वो यही बात है कि जो मैं आपके सामने रखता हूँ, हदीस सकलैन। शेख यूसुफ अल मिस्री कहते हैं, तारिक यूसुफ अल मिस्री, कि मैंने अपनी पूरी जिंदगी के अंदर, पूरी जिंदगी में कभी भी ये हदीस अपने असातिजा से नहीं सुनी। और इन्होंने लोगों के सामने खड़े होकर मिसाल बयान की कि अगर तुम्हारी जिंदगी के 100 साल है ना, तो 98 साल के अंदर तुमने कभी भी अपनी सुन्नी मस्जिद से यह हदीस गदीर खुम नहीं सुनी हो। ये बात उन्होंने की कि जब मैंने इन चीजों को पढ़ा तो मुझे हदीस सकलैन मालूम हुई और ये सारे इख्तलाफी मसाइल एक एक करके मुझे समझ आने लगे। एक मिसाल इन्होंने इस मकाम पर दी, इन्होंने कहा कि मिसाल के तौर पर कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु वो हज तमत्तो इसके कायल नहीं थे बल्कि मना करते थे, जबकि ये तमत्तो का जो हज है ये कुरान में सराहतन मौजूद, सराहतन वाज़ह आयत है कुरान मजीद के, और हजरत अबू बकर के जमाने में होता था, सहाबा इकराम ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में की। और इमरान इब्न हुसैन रजी अल्लाह तआला की रिवायत है, सही बुखारी की, सही बुखारी की रिवायत है, इमरान इब्न हुसैन फरमाते हैं कि हमने पैगम्बर के जमाने में ये किया लेकिन बाद में फिर इसे एक शख्स ने मना कर दिया और उसने अपनी राय से बात कही है। इब्ने हजर अस्कलानी रहमहुल्लाह ने फतहुल बारी के अंदर इस हदीस की शरह में कहा है कि रजुल से मुराद इमरान इब्न हुसैन ने, तो यहाँ पे कहा कि एक आदमी ने अपनी राय से बात की है, वो आदमी कौन है। इब्ने हजर अस्कलानी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि वो शख्स हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु। तो ये सवाल शेख तारिक ने उठाया कि मेरे जहन में ये सवाल आया कि आखिर क्यों हम कुरान मजीद के मुकाबले में, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाज़े इरशाद के मुकाबले में हम किसी और का कौल ले लें। और इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा की एक मिसाल पेश की कि इब्ने अब्बास ने जब मुता का मसला बयान किया तो लोगों ने आकर, खासतौर पर उरवा इब्न जुबैर ने आकर एतराज किया कि आप लोगों को गुमराह कर रहे हो, आप लोगों को गुमराह क्यों कर रहे हो, ये मसला बयान करते हो कि मुता आज भी जायज है। तो इब्न अब्बास ने कहा, ऐसा तुम क्यों कह रहे हो। उसने कहा कि इसलिए कि हजरत अबू बकर उमर तो इससे मना करते थे, हजरत अबू बकर उमर तो इससे मना करते थे। तो इब्न अब्बास रजी अल्लाह अन्हु ने जवाब दिया कि मैं तुम्हें काल अल्लाह और काल रसूल सुनाता हूँ और तुम मुझे काल अबू बकर और काल उमर कहते हो, तुम्हारी हलाकत का खौफ है। और एक रिवायत के अंदर अल्फाज है कि मुझे ये खदशा है कि आसमान से अजाब नाजिल हो जाए कि मैं अल्लाह और उसके रसूल का फरमान सुनाता हूँ और तुम आगे से मुझे क्या सुनाते हो कि हजरत अबू बकर ने ये फरमाया, हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने ये फरमाया। तो इसलिए इनका कहना यह है कि जब मैंने ये सारी चीजें जमा की तो मुझे मालूम यह हुआ कि हम बहुत सारी चीजों के अंदर हम हकायक को छुपाते हैं। मसलन यही सबसे बड़ी मिसाल है कि हदीस सकलैन का बयान नहीं होता, किसी सुन्नी मस्जिद से, किसी मदरसे से तलबा को ये वाज नहीं दिया जाता, इसके ऊपर गुफ्तगू नहीं होती। इसके मुकाबले में छोटे छोटे मसाइल को बयान किया जाता है। हमारे यहाँ तबलीगी जमात,
तबलीगी जमात का आप देख लें इसमें 6 नंबर है, इन 6 नंबरों के ऊपर पूरी तबलीगी जमात खड़ी है। दावत इस्लामी को देख लें या दूसरे फिरकों को देख लें आप, उन सब के अंदर आपको बताया जाएगा कि जनाब आपने ये लिबास पहनना है, ये हुलिया अख्तियार करना है, इस तरह चलना है, रस्ते पे चलना है तो यूं सर झुका के चलना है, फला रंग के कपड़े पहनने हैं, टोपी इस रंग की पहननी है, इस शेप की पहननी है, अच्छा मसवाक करना है तो उसका क्या तरीका है, नाखून काटने हैं तो पहले किस उंगली से शुरू करना है और फिर इख्तिताम किस उंगली पे करना है, किस दिन काटने हैं, तो छोटे छोटे मसाइल के ऊपर बयान होता है, लेकिन हदीस उसकलैन कहीं नजर नहीं आती। इसी वजह से ये कहते हैं कि मैं इस तरफ, और मुझे मालूम हुआ कि बहुत सारे हकायक छुपाए गए, यानी इस बात को मैं कई मरतबा बता चुका हूं कि ये जो सिर्फ हदीस उसकलैन है ना, ये बहुत सारे हकायक से पर्दा उठा देते, इससे बहुत सारे मसाइल हमारे सामने आ जाते हैं और आया हो जाते हैं, हकायक खुल जाते हैं, इसीलिए इसको छुपाने की कोशिश हो। एक दूसरी वजह इन्होंने ये बयान की कि मैं क्यों शिया हुआ हूं। ये कहते हैं कि मैं ऐसा नहीं कि शियत की तरफ माइल था, वो कहते हैं कि मैं शियों का बहुत बड़ा मुखालिफ था और इनको काफिर समझता था, जिस तरह आज हमारे यहाँ मुतशद्दिद और मुतासिब शख्स समझता है। ये कहते हैं कि मैं ये समझता था कि ये तहरीफ कुरान के कायल है, ये हजरत अली के उलूहियत के कायल है, ये अहले बैत के उलूहियत के कायल है, ये सहाबा को गालियां देते हैं वगैरह वगैरह, ये सारी बातें ये कहते हैं कि मैं इसका कायल था और मैं इनसे मुनाजरे करता, लेकिन फिर मैं इस जानिब आया हूँ तो ये तहकीक से मैं आया। और फिर इन्होंने इसकी जो वजह बयान की, दूसरी वजह वो कहते हैं, एक तो गदीर खुम का बयान किया कि गदीर खुम को ये बयान नहीं करता, यानी हदीस उसकलैन का बयान नहीं होता। दूसरी बात इन्होंने कही कि हमने दूसरे फिरकों की नफरत में, यानी शिया की नफरत में बहुत सारे झूठ ऐसे बनाए हैं और उन्हें हमने उनकी तरफ मंसूब किया है, कि जब हमने उसकी तहकीक की तो मालूम हुआ कि ऐसा कुछ नहीं है, ये बातें तो यहां पर हैं, उधर तो ऐसा कुछ नहीं है, इसलिए मैं इस तरफ आ गया। तो अब इनकी जिंदगी को, अच्छा ये अभी जो है ये अमेरिका के अंदर होते हैं न्यूयॉर्क में, और वहां पर एक मस्जिद है उलिल अलबाब, उसमें इमाम है, और मिस्री हुकूमत जब ये मसर में थे तो उनकी हुकूमती वफ्द के साथ इन्होंने हज भी किया, और ये बताते हैं कि मैंने 3 मरतबा हज किया और वहां के मिस्र के हुकूमती वफ्द की जानिब से मैं वहां पर गया, और एक वाकया भी इन्होंने अपनी एक वीडियो में बयान किया है कि मैं कावतुल्लाह के बिल्कुल साए के अंदर था और वहां पर एक शिया नौजवान से मेरी मुलाकात हुई, तो मैंने उसे कहा कि तुम शिया लग रहे हो और तुम्हारे ये अकायद हैं, ये अकायद। उसने फिर कहा कि चले हैं होटल में चलते हैं, वहां हमारे उलमा हैं, मैं आलिम नहीं हूँ। तो उनसे फिर कुछ गुफ्तगू हुई और उसके नतीजे में मैंने फिर तहकीक, और तहकीक के बाद फिर मैं इस तरफ आ गया और शियत का ऐलान किया। इन्होंने अपनी एक वीडियो के अंदर कुछ सवालात भी उठाए हैं जिसके ऊपर अगर आप उसे देखेंगे, उर्दू के अंदर सोशल मीडिया के ऊपर बहुत वायरल है, गर्दिश कर रही है, उस हवाले से भी अगर आप तहकीक करेंगे तो इंशाल्लाह अगर आप हकायक की जानिब पहुंचना चाहेंगे तो आप पहुंच सकेंगे, क्योंकि अल्लाह सुभान व तआला का ये वादा है कि जो हमारे रस्ते के अंदर वो सच्चाई के साथ मुजाहदा करता है, कोशिश करता है, तो हम उसके लिए अपने रास्ते वो खोल देते हैं, हम उसके लिए अपने रस्तों को वाजे कर देते हैं। तो ये इनका जो वाकया बयान करने का मकसद है बुनियादी तौर पर ये है कि एक आलिम मुशिया हुए हैं, और मेरी इस बात की तस्दीक हो गई कि मैं ये कहता हूं कि अगर हम अपने नौजवानों से हकायक को छुपाते रहेंगे और सिर्फ इस बुनियाद के ऊपर कि दूसरा फिरका उसको फायदा होगा, तो हमारा नौजवान हमारे हाथ से निकलेगा। इसलिए हमें अपने नौजवान के साथ मुखलिस होना चाहिए और हम इन अहादीस को और इन वाकयात को जिस तरह से वो है उसे बयान करें, उसे छुपाए नहीं। फिर सबसे बड़ी वजह जो है वो हक बयान ना करने की, वो ये है कि हम अपने फिरके को राजी करना चाहते हैं, अपने लोगों को राजी करना चाहते हैं। यानी अगर मैं ये कहूं कि जनाब मेरी गुफ्तगू से वो शिया ही खुश होता रहे, तो ये अल्लाह और उसके रसूल के लिए बात नहीं होगी कि मैं हक बयान ना करूँ। यानी मैं ये ना कहूँ कि जनाब मुझे मैं शिया तो नहीं हूँ लेकिन मैं शियों की तारीफ करूँ। मैं बहुत सारी चीजों के अंदर मुख्तलिफ हूँ, यानी मैं अपने आप को शिया नहीं कहता हूँ, और हकीकत के तौर पर कि मुझे इस बात के ऊपर कि अहले सुन्नत वल जमात का एक फर्द हूं और मैं इस यानी जो हमारे जो रिवायात हैं उसके अंदर रहते हुए अहले बैत अलैहिम सलाम के फजाइल का कायल हूं। लेकिन बात सारी ये है कि हमारे यहाँ सारा मसला ये है कि हम यहाँ पर आकर खामोश हो जाते हैं कि मैंने सिर्फ हक इसलिए बयान नहीं करना कि इससे दूसरे फिरके को फायदा हो, जबकि अल्लाह सुभान व तआला ने फरमाया कि वल्लाहु व रसूलुहु हक अन युर्दूहु। एक मोमिन का काम यह होना चाहिए कि वो अपना उसकी जिंदगी का मकसद ये हो कि वो ऐसी बात करे कि जिससे अल्लाह और उसका रसूल राजी। लेकिन हम अपने फिरके को राजी करना चाहते हैं, अपने मदरसे के मोहतमिम को राजी करते हैं, अल्लाह को राजी नहीं करते।
हमारा मतबा नजर अगर अल्लाह और उसके रसूल को राजी करना होता तो हम क्यों हदीस सकलैन को छुपाते, हम क्यों सच्चाई को छुपाते, हम क्यों इस बात को छुपाते कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली से जो मन कुंत मौला उफाज अली मौला अल्लाह मवाले मौला वाद मनादा, ये जो सहाबा से ऐद लिया है तो ये सहाबा से बैत ली है अली के, यही इसका मफहूम है, सहाबा ने यही समझा है। लेकिन हमने इसको छुपाया और इसको इस तरह बयान नहीं किया, क्यों? क्योंकि इससे दूसरों को फायदा होता। मगर इस हक को छुपाकर मैं यकीनन दिल की गहराइयों से आपके सामने ये बात रखूंगा कि जितना छुपाकर हमें नुकसान होता है और होने वाला है और हो रहा है, इतना अगर हम इसको बयान कर देते तो कोई नुकसान ना होता, क्योंकि सच्चाई का एतराफ करना ये बड़े होने की दलील होती है। तो अल्लाह सुबहानहू व तआला से दुआ है कि परवरदिगार हमें हक सच की तरफ आने की और उसे समझने की तौफीक अता फरमाए और कुरान मजीद में तदब्बुर करने और अहले बैत अलैहिस्सलाम की मारिफत अता फरमाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।